Chiropractic and dry needle therapy for back pain. एक लंबी सांस छोड़ो, ऊज ऊज ऊज, लंबी सांस छोड़ो, एक और लंबी सांस, एक और लंबी सांस छोड़ो, एक और, बस, एक लास्ट, बस, ठीक, परफेक्ट, ऊज ऊज, एक लंबी सांस छोड़ो, एक लंबी सांस छोड़ो, ऊज ऊज, बस, कि ये ड्राई नीडल थेरेपी हम लोग करने जा रहे हैं। एग्जैक्ट इनका ये पॉइंट है ना, पॉइंट पे थोड़ा सा नीचे, ओके, इसी एरिया पे इनको पेन महसूस हो रहा है। ओके, ड्राई नीडल थेरेपी फ्रेंड्स हम इनका कर रहे हैं क्योंकि इनको बैक पेन हो रहा है। स्पाइनस प्रोसेस पे हम इनको ये एक्यूपंक्चर की नीडल्स जो हैं वो लगा रहे हैं। बस ठीक है, इतने पे रहेंगे। प्रो एक्यूपंक्चर की डिवाइस है अपनी, जिसको हम नीडल के ऊपर लगा रहे हैं। इससे क्या होगा, इनका ब्लड फ्लो होगा, साथ साथ में जो इनका पेन है, पेन रिलीफ होगा। फ्रेंड्स हमारे पास ये आए हुए थे, इनको L4 L5 का डिस्क बल्ज है एंड झुकने में इनको पेन हो रहा था। हमने इनका कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया है, ड्राई नीडल थेरेपी दी है। बाकी अभी देखते हैं इनका क्या रिव्यू है, कैसा लग रहा है आपको। पहले से काफ़ी बेटर है, मतलब पहले जो पेन था अभी वो काफ़ी रिलैक्स महसूस हो रहा है बैक की मसल्स में, और ये अभी बेटर है पहले से। थोड़ा झुक करके दिखाएंगे आप। पहले डायरेक्टली झुकने में थोड़ा सा पेन हो रहा था, बट अभी पेन बैक की मसल्स में काफ़ी रिलीफ है और पेन उतना नहीं कर रहा है।